यहां सब कुछ बिकता है, यहां सब कुछ बिकता है, रहना दोस्तों संभल के। यहां सब कुछ बिकता है, रहना दोस्तों संभल के। बेचने वाले हवा भी बेच देते हैं गुब्बारों में डाल के। क्यों भाई? सच बिकता है, झूठ बिकता है, बिकती है हर कहानी। सच बिकता है, झूठ बिकता है, बिकती है हर कहानी। 3 लोक में फैला है, फिर भी बिकता है बोतल में पानी। क्यों भाई? आज वो मानवता कहां गई? कहां गए वो संस्कार? अरे बंद कर दिया सांपों ने डसना, यह कहकर कि हम तो बंद कर दिया सांपों ने डसना, यह कहकर कि अब तो इंसान ही इंसान को डसने के काम आएगा। गिरगिट ने आत्महत्या कर ली सुसाइड नोट लिखकर कि अब इंसान से ज्यादा रंग हम नहीं बदल सकते। कुत्ता भी कोमा में चले गए यह सोचकर कि इंसान से ज्यादा अच्छे तलवे हम नहीं चाट सकते। और गिद्ध भी कहीं गुम हो गए ये कहकर कि इंसान से ज्यादा अच्छा हम नहीं नोच सकते। अरे कहां गई वो मानवता, वो सज्जनता? अरे राम जी को देखो, प्रातः काल उठकर रघुनाथा गुरुपित मात नवाबई माथा। और आज की औलादों, आज के औलाद को देखो, आज के लोगों को देखो कि 10 बजे जब चिंटू जागे बीड़ी पुड़िया खोजल लागे। क्या ये हमारी संस्कृति ही? क्या ये हमारी संस्कृति है? क्या ये हमारी संस्कृति रहेगी? हम मानव हैं और मानव बने तो ही अच्छा है, अन्यथा हम जानवर से भी ज्यादा बदतर हैं। वो जानवर हमसे ज्यादा अच्छे हैं। देखिए, कोई टोपी तो कोई अपनी पगड़ी बेच देता है, कोई टोपी तो कोई अपनी पगड़ी बेच देता है। मिले अगर भाव अच्छा तो जज अपनी कुर्सी बेच देता है। क्या ये